अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारे किचन में बन रहे हैं पोटैटो चिपको रोल। तो उसके लिए जो चीज़ें ली हैं, 5 आलू लिए हैं, उनको बॉईल करके अच्छे से तो मैंने मैश कर लिया है। और चिकन लिया है मैंने, उसको बॉईल करके उसके रेशे रेशे कर लिए हैं। ज़ीरा लिया है, तकरीबन 2 चुटकी मैंने ज़ीरा लिया है। और 1/4 टीस्पून जो है मैंने काली मिर्च ली है। 1 टेबलस्पून मैंने नमक लिया। आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक टेस्ट करके जितना मर्ज़ी डाल सकते हैं। पुदीना और हरा धनिया लिया है और 1 अंडा लिया है। अब हम इन चीज़ों को पहले मिक्स करते हैं। तो एक बाउल लेते हैं। बाउल लिया, बाउल के अंदर हमने आलू ऐड कर लिए। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड करते हैं। चिकन भी इसके अंदर सारा ऐड कर लिया अच्छे से। अब हम इसके अंदर काली मिर्चें ऐड करेंगे। काली मिर्चें ऐड कर ली हैं। अब नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड कर लिया है। अब ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा भी ऐड कर लिया। अब हम हरा धनिया और पुदीना ऐड करेंगे। ये ऐड कर लिया। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, सारा मसाला अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसके बॉल्स बना के इसके रोल्स बनाते हैं। रोल्स बना के उसके अंदर हम चीज़ की लेयर्स लगाएंगे और फिर हम जो है रोल तैयार करते हैं। अब मसाला हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम जो है इसके रोल बनाएंगे। तो रोल बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ऑयल लिया है। ऑयल लेके इसको हाथ पे लगाएंगे। थोड़ा सा इस मसाले को लेंगे, मसाला ले लिया। इसको पहले अच्छी तरह से इस तरह गोल करके और इस तरह इसके रोल बना के रख लेंगे। ये देखें, आप चाहें तो बड़े भी बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं। तो मैं आपको सब साइज़ के बना के दिखाऊंगी। ये देखें, एक छोटे साइज़ का बन गया। इस तरह बना के इसको प्लेट में रखते जाएं। ये देखें, जुत्ती बड़ा नाला ये बहुत ही मज़ेदार हमारे जो है रोल तैयार हो जाएंगे। अभी तकरीबन 15 मिनट लगते हैं इस रोल को तैयार करने में। ये देखें, बस चिकन और आलू बॉईल करके उनको मैश कर लेना अच्छे से। इनको आप 1 महीने तक बना के फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं। इनको बना के तैयार करके रख लें। इफ्तारी टाइम इनको निकाल के अच्छे से और ऑयल फ्राई करके आप इनको फ्राई भी कर सकते हैं और इफ्तारी में इनको खा सकते हैं। 1 महीने तक आप इनको यूज़ कर सकते हैं, फ्रीज़ कर सकते हैं। ये देखें व्यूवर्स, कितने अच्छे हमारे रोल जो हैं वो तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो ये देखें, कुछ मैंने छोटे बना लिए हैं और कुछ ज़्यादा बड़े बनाए हैं। आप अपनी साइज़ के मुताबिक जितना बनाने चाहते हैं उतना बना लें। ये देखें, ज़्यादा मोटे भी ना करें ताकि फिर ये जो अच्छे तरह से फ्राई ना हो। अब इनको फ्राई करने के लिए हम एक अंडा लेंगे, उसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब एक अंडा लेंगे, इसको तोड़ेंगे। इसको अच्छे से फेंट लेंगे। इसलिए बड़ा बाउल लिया है, इसके अंदर जो बड़े हमारे रोल हैं वो अच्छे से इनके अंदर अंडा लग जाए और वो अच्छे से फ्राई हो जाए। ये अंडा कम है, एक और अंडा डालेंगे और डाल के हम इसको फेंटेंगे। एक और अंडा लिया, तोड़ के इसके अंदर डालेंगे।
और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अंडा हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब एक पैन लेंगे, उसके अंदर घी ऐड करेंगे। लगा कि तो उधर ये डब्बा पे दोनों से ना जाके राजा कोड़ी डब्बा पे आवा है ना तो तू झूठ के बोले पता नहीं किथों लगा है तो तू बोलेगा चला के गैस बस किथे ले गया थी ऊपर और अंगना डब्बा खराब करता वा हां उधर यहाँ अरे नहीं मेरी किस्मत है थले लाया तो मां नु करना अंदर अंदर पीछे मेरी जान खा के तुझे पता नहीं किस मेरी सिर खाणू तुझे डब्बा अंतरा मेरे वास्ते रखया सी ये देखें व्यूअर्स, ये सारे रोल मैंने अंडा लगा के गरम घी करके इसके अंदर ऐड कर दिए। अब हम इनकी साइड चेंज करते हैं। जब इनका कलर चेंज हो जाए तो फिर हम इनको निकाल लेंगे। देखिए हल्का हल्का इनका कलर चेंज हो रहा है। फ्लेम को लो टू मीडियम रखें। जब ऑयल को गर्म करना है तब फ्लेम हाई कर लें, और जब हम इसके अंदर रोल ऐड कर देंगे तब फ्लेम को लो टू मीडियम करें। और इस तरह हमारे सारे रोल जो हैं वो तैयार हो जाएंगे। चले चले चल जा
जब ये रोल हमारे तैयार हो जाएंगे तो हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए अभी इनका कलर चेंज हो रहा है। ये देखिए लाइट ब्राउन हो जाए तो इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, सारे रोल हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में डालेंगे। जी हैं पूरी बना के नहीं खा रहा भाई अब प्लीज बनाओ। मज़ेदार से हमारे चीज़ी पोटैटो रोल तैयार हो गए। ये इसको आप टमाटो केचप के साथ इसको खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। ये अब बना के खाएं। और इसके कैसी लगी आपको रेसिपी, ये देखिए कितने मज़ेदार है। ये देखें कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी, तो फीडबैक दें मुझे कमेंट सेक्शन में। और मेरी वीडियो को लाइक करें, अगर पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।